वैगन आर। इसका स्टीयरिंग हार्ड हो गया है। कम्प्लीटली इसका हार्ड हो गया है। इसको हम कॉलम डाल दिए, चेसिस तो खोल दिए हैं। इसका लोअरम सस्पेंशन भी गया। इसका सस्पेंशन स्टीयरिंग में भी आवाज़ आ रहा है। इसका स्टीयरिंग हमने खोल दिया है। स्टीयरिंग में इतना प्ले आ रहा है। इसका बुश बॉल एंड बुश बेरिंग गया इसका। हम इसको कंप्लीट सस्पेंशन डालकर स्टीयरिंग रिपेयर करके इसको फिट करेंगे। और इसका जो स्टीयरिंग हार्ड हो रहा है, इसका कॉलम खोलेंगे हम। इसका बहुत हार्ड है स्टीयरिंग।